आइए आज सुनते हैं एक कहानी, एक छोटी सी चिड़िया चुन्नी की कहानी। और देखिए, इसने एक ऐसा सबक सीखा ना जो हम सब के लिए बहुत बहुत अहम है। अच्छा, कभी ऐसा हुआ है कि कोई काम बाद में करने का सोचा हो? अरे, हम सब ही कभी ना कभी ऐसा करते हैं, है ना? तो चलिए देखते हैं कि जब हमारी चुन्नी ने यही किया ना, तो फिर उसके साथ क्या हुआ? तो मिलिए हमारी कहानी की हीरोइन से। ये है चुन्नी, एक बहुत ही प्यारी और खुश रहने वाली छोटी सी चिड़िया। देखे, चुन्नी का तो सारा दिन गाने गाने, खेलने कूदने और यहाँ वहाँ उड़ने में निकल जाता था। मतलब जिंदगी से एकदम भरपूर। लेकिन उसकी एक छोटी सी आदत थी जो आगे चलकर उसके लिए बड़ी मुसीबत बनने वाली थी। और वो आदत क्या थी? वो अपने घोंसले की सफाई को ना हमेशा टाल देती थी। अच्छा, उसकी जो दादी थी ना, वो बहुत समझदार थीं। वो उसे अक्सर समझाती और इनकी बात में एक फिक्र भी होती थी। वो कहती थीं, और चुन्नी क्या करती? वो बस अपनी ही धुन में हमेशा एक ही जवाब देती, बाद में। तो जैसे उसका तकिया कलाम बन गया था। उसे लगता था, अरे भैया अभी तो बहुत टाइम है। लेकिन फिर पता है क्या हुआ? एक दिन अचानक से मौसम बदल गया, और मौसम के साथ साथ हमारी कहानी का रुख भी बदलने वाला था। अचानक से ना आसमान पर गहरे काले बादल उमड़ आए, और साथ ही बहुत तेज हवाएं चलने लगीं। ऐसा लग रहा था जैसे कोई बड़ा तूफान आने वाला है। माहौल में ना एक अजीब सी खामोशी और तनाव था। अब ऐसे में चुन्नी क्या करती? उसके पास तो एक ही जगह थी छुपने की, उसका अपना घोंसला। लेकिन सवाल ये था कि क्या वो घोंसला वाकई महफूज था? चलिए आगे देखते हैं। और फिर वही हुआ जिसका डर था। चुन्नी की वो जो छोटी सी लापरवाही थी ना, वो अब एक बहुत बड़ी मुश्किल बनकर उसके सामने आ खड़ी हुई। बादल गरजे और टिप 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 बारिश शुरू हो गई। सारे परिंदे, सारे जानवर इधर उधर महफूज जगहों की तरफ भागे। चुन्नी भी, वो भी तेजी से अपने घोंसले की तरफ उड़ी। लेकिन अरे, जब वो वहां पहुंची तो क्या देखती है कि उसका घोंसला तो कोई महफूज जगह थी ही नहीं। वो तो बस एक कमजोर सा टपकता हुआ ढांचा बन चुका था। उसकी अपनी इस सुस्ती ने उसके घर को उसके लिए गैर महफूज बना दिया था। बस उस एक लम्हे में चुन्नी को अपनी गलती का एहसास हुआ। एकदम से उसे दादी की सारी बातें याद आ गईं और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। लेकिन जब लग रहा था कि अब सब कुछ खत्म हो गया, तभी मदद आ पहुंची। और कौन आया? उसकी दादी। और वो उसे डांटने नहीं आई थी, बल्कि उस मुश्किल वक्त में उसका सहारा बनने आई थी। दादी ने उसे देखा, प्यार से अपने पास बुलाया और तसल्ली दी। फिर उन्होंने एक ऐसी बात कही जो चुन्नी ने हमेशा के लिए अपने पल्लू से बांध ली। बस फिर क्या था, दोनों ने मिलकर काम शुरू कर दिया। पहले तो पूरे घोंसले की अच्छी तरह सफाई की, फिर जो कमजोर तिनके थे उन्हें ठीक किया, उसे मजबूत बनाया। और देखते ही देखते उनका वो छोटा सा घर फिर से एक महफूज और आरामदेह जगह बन गया। पता है, इस एक दिन ने ना चुन्नी को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। उसने सिर्फ अपना घोंसला ठीक नहीं किया था, बल्कि उससे भी बड़ी चीज, अपनी एक बुरी आदत को भी ठीक कर लिया था। और ये कोई मामूली वादा नहीं था, ये एक पक्का इरादा था। अब चुन्नी ये बात अच्छी तरह समझ चुकी थी कि अपनी जिम्मेदारी से भागने का अंजाम अच्छा नहीं होता। और बस उस दिन के बाद से चुन्नी एक बहुत अच्छी, समझदार चिड़िया बन गई। उसका घर हमेशा साफ सुथरा, हमेशा मजबूत रहता था। और अब जब काले बादल आते थे ना, तो उसे डर नहीं लगता था, क्योंकि उसे पता था कि उसका घर बिल्कुल महफूज है। तो चुन्नी की इस कहानी से हमने क्या सीखा? सबसे पहली बात तो ये कि अगर काम वक्त पर कर लिया जाए ना, तो बड़ी बड़ी मुश्किलें भी आसान हो जाती हैं। और दूसरी बात ये कि बर वक्त काम करने से हम ना सिर्फ परेशानियों से बचते हैं, बल्कि एक ज़हनी सुकून भी मिलता है। तो इस कहानी के बाद क्यों ना एक लम्हे के लिए सोचा जाए कि आज ऐसा कौन सा काम है जिसे कल या बाद में पर छोड़ने के बजाय अभी इसी वक्त कर लिया जाए।